दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को कोरियन रेल कैसा होता है और यहाँ का सिस्टम कैसे काम करता है मैं दिखा रहा हूँ। अभी ट्रेन आने वाली है कुछ देर में। ये रहा ट्रेन आ गया। अब यहाँ पर दरवाज़ा खुलेगा। ये ऐसे लगा रहा होता है गेट है। अभी गेट खुलेगा, ठीक इसी के सोझाई पे आकर गेट खुलेगा तब लोग अंदर जाते हैं। पहले भीतर का लोग बाहर आ जाते हैं, उसके बाद बाहर के लोग अंदर जाते हैं। अगर सिस्टम ऐसा है।